एक सवाल जो हर बजिस लवर बजिस लेते ही मुझसे पूछता है कि हम इसका ब्रीडिंग कैसे करवाएं। हाँ गाइस, ये एक ऐसा सवाल है जिसका मैं जवाब हर दूसरे दिन देता हूँ। तो चलिए आज YouTube पे पब्लिकली इसका जवाब दे दिया जाए ताकि आप सबका डाउट एक साथ क्लियर हो जाए। तो गाइस, सबसे पहले आपको एक एडल्ट पेयर लाना है। अगर आप जल्दी ब्रीड करवाना चाहते हो, उस पेयर को लाने के बाद आपको उसको एक ऐसे केज में रखना है जिसमें सिर्फ एक ही स्टिक लगा हो। कम से कम 1 महीने तक जब आप उनको साथ रखोगे तो आप नोटिस करोगे कि वो आपस में चोंच मिला रहे एंड फीड एक्सचेंज कर रहे। अब आपको उनको मटकी प्रोवाइड करना है एंड रेगुलर बेसिस पे उनको सॉफ्ट फूड भी देते रहिए ताकि वो जल्दी हीट पे आ जाए। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको उनको बहुत सारा प्राइवेसी देना है ताकि वो कंफर्टेबल एंड सिक्योर